Hi guys, welcome back to the channel for yet another Apache Hardgear 180 video. Basically guys, बहुत दिन हो गए आज अपाचे को चलाए हुए, तो आज मैं इसको निकाल लिया है बाहर, गेट को करेंगे बंद। एंड मेन रीज़न गाइस इसका जो आपको एक वीडियो मैंने दिया था वो कुछ आवाज़ सी आ रही थी ना इंजन में से, टॉप में से, तो आज मैं गाइस इसको सर्विस सेंटर ही लेके जा रहा हूँ। कोई जुगाड़ नहीं, कोई कुछ नहीं। एंड कई दिनों से खड़ी है, ये आवाज़ शायद आपको आ रही हो, टका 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 टका। सो ये जो तंग मंगा है यानी 70 के बाद ये उठ भी नहीं रही है। सो फटाफट से अभी पहुंचना है शास्त्री नगर। रीज़न क्या है, वहाँ पे एक बंदा मैंने बुला रखा है, टीवीएस का अपना खास बंदा, एंड मैं अभी तक यहीं पे मंडरा रहा हूँ। वो बहुत अजीब लग रहा है यार, बड़े दिनों बाद चला रहा हूँ आज इसे। वाओ, बहुत ही फ्रंट एंड जो इसका है बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट फील हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट। इतना लाइट वेट कभी इमेजिन नहीं किया था, बट हो रहा है। तो कुछ सामान एक्चुअली अगर शायद क्लच चेंज हो, आई डोंट नो अभी क्या होगा, मुझे बिल्कुल नहीं पता। वहाँ मैं जा रहा हूँ, चेकअप होगा पहले, चेकअप के बाद क्या होता है आई रियली हैव नो आइडिया। आज काम होता है या फिर किसी और दिन काम होता है, तो प्लीज़ बेयर विद मी, क्योंकि यार टाइमिंग्स बहुत ज़्यादा इधर से उधर हो रहे हैं एंड आई कांट कंट्रोल एवरीथिंग। मेरे पास सर्विस पार्ट्स हैं इसके, जैसे इंजन ऑयल है, ऑयल फिल्टर है, एयर फिल्टर है, ये सारे फिल्टर्स हैं मेरे पास। क्लच केबल भी है, आपको शायद याद ही होगा जब सामान वगैरह में लेके आया था तो मैं इकट्ठा ही उठा रहा था। एंड लास्ट सर्विस के बाद जब इसमें कार इंजन ऑयल डाला था, उसके बाद थोड़ा सा मोटोल भी ऐड किया था, तो उसके बाद कितने किलोमीटर हो गए, 2200 किलोमीटर हो चुके हैं गाइस, 2200.9, तो कुछ अभी और बढ़ जाएंगे। तो ज़रा वाइज़र डाउन कर लेते हैं यार, कुछ दिख ही नहीं रहा क्योंकि मतलब मिट्टी जा रही है आंखों में। एंड वाइज़र अभी भी गंदा है, अभी साफ़ किया है मैंने इसे, लेकिन अभी भी गंदा है। तो इसको ना प्लेन कपड़े से साफ़ करना चाहिए। मैंने तो नॉर्मल जो टॉवल टाइप कपड़ा होता है ना उससे किया था, उससे निशान पड़ ही जाते हैं। सो इंद्र लोग की रेड लाइट भी क्रॉस कर चुका हूँ, बस यहीं कहीं है जो बालाजी, शायद बालाजी टीवीएस है। तो साइनो भाई वहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं मेरा। आई नो 10 मिनट तो हो गए होंगे। सो आई होप सो कि यू नो चूचू ना करे। तो जो गाइस शोरूम सर्विस सेंटर वो इस पर्टिकुलर रोड पे, ना कि उस साइड पे। मैं वहाँ पे गया था, वहाँ पे छोटा सा एक बालाजी समथिंग था, यहाँ पे बड़े वाला है, तो साइनो यहाँ पर है ना कि उधर। तो पिलर नंबर 188 के पास। हाँ, एक ही रोड पे दो शोरूम होंगे तो ऐसे ही होगा ना। एंड इस तरफ जाने के लिए इतना लंबा मुझे घूम के आना पड़ा। मैं पीछे तक गया था पहले सर्विस लेन से आगे तक, बट वहाँ पे कट ही नहीं है। ये रहा पेट्रोल पंप एंड इसके बाद ही है। तो सर्विस लेन में मैं सोच रहा हूँ एंटर कर जाऊँ यहाँ से। लो जी, आ गया सर्विस लेन, यहीं कहीं है। तो चारों इंडिकेटर चला देते हैं, 3 ही चलेंगे, पीछे का तो एक ख़राब हो गया, डॉगी ने खा लिया। बताओ यार, इंडिकेटर भी खाने की चीज़ है। ये रही साइनो की बाइक। और बेबी कैसा हैं? क्या दिक्कत है? तो गाइस वहाँ से अभी एक रफ एस्टिमेट लिया है, एक मैकेनिक ने थोड़ा बहुत चेकअप किया था, तो वो कह रहा है कि टेपेट की आवाज़ नहीं है, समथिंग सिलेंडर हेड के अंदर ही आवाज़ है। तो एस्टिमेट थोड़ा मोटा ही बताया यार उसने। तो मोटा एज एन की सिलेंडर किट पूरी की पूरी, देन क्रैंक में इशू होगा तो वो, बाकी क्लच, बाकी सर्विस। सो इट इज़ नियरिंग 15K। वो बहुत ज़्यादा है। सो अभी एक सेकेंड ऑप्शन लेने जा रहे हैं, जो कि एक रिंग रोड पे एक छोटा सा सर्विस सेंटर है, बहुत छोटा सा। सिर्फ आपने शायद वो शायद में दिखाया है, शायद नहीं दिखाया, आई डोंट नो। सो उससे जाके एक बार सेकेंड ओपिनियन ले लेते हैं। लेट्स सी कि क्या निकल के आता है हाथ में। एंड समझ नहीं आ रहा है यार, सिलेंडर किट डलनी चाहिए कि नहीं, क्योंकि बाइक चल तो सही रही है, थोड़ी सी पावर में कमी है, वो तो क्लच की वजह से भी हो सकती है, बट कुछ कह नहीं सकते यार। आजकल बहुत सारी चीज़ें हैं इंजन के अंदर। छोटे से सर्विस सेंटर का नाम मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन हम लोग वहाँ पे ऑलमोस्ट पहुँच चुके हैं। इसको मैं बचपन से देख रहा हूँ। अब ये है क्या, आई डोंट नो एक्चुअल टीवीएस है कि नहीं, क्योंकि टीवीएस का बोर्ड ज़रूर है यहाँ पर। कहाँ गया, पेट्रोल पंप के आगे। येप,
ये है छोटू टीवीएस, आई डोंट नो क्या है वो एग्जैक्टली। पहुंच गए हैं, लेट्स सी। इसका नाम नहीं समझ में आ रहा यार, गुलाटी ऑटोमोबाइल्स, ओके। सो फिर इंस्टेंटली एक मैकेनिक ने आके बाइक को चेकआउट करना शुरू किया। तो पहले तो उन्होंने मुझे ये बात बोली कि इसका साइलेंसर फटा हुआ है, लेकिन फिर साइलेंसर का मैंने बताया कि इसमें से वो फ्रंट का बोल्ट लूज है और कुछ नहीं। देन फिर और थोड़ी और चेकिंग करी, थोड़ी देर लगाने के बाद उन्होंने कंक्लूजन दिया कि हो सकता है कि टाइमिंग चेन लूज हो गई है, उस वजह से ये प्रॉब्लम जो छनकना सा बज रहा है वो आवाज़ आ रही है। सो पूरी की पूरी बाइक खोल डाली। सो ऑब्वियसली बात है, अब इसका हेड का जो कवर है वो खोलना है। सो ये गाइस खोल दिया है इसका कवर, एंड कितना बढ़िया लग रहा है, राइट? सब कुछ एकदम इन ऑर्डर लग रहा है मुझे तो। अब भैया मैं क्या बताऊं। तो नीचे का जब ऑयल ड्रेन का जो कवर खोला तो वहां पे कुछ वायरिंग वगैरह दिखी जो कॉइल की हो सकती है, तो इसको देख कर तो भाई सही बात बताऊं फट गई थी। लेकिन अपॉन फिर जब इसको खोला साइड के कवर, तो मेन मैग्नेटिक कॉइल जो है वो थैंकफुली एकदम ओके कंडीशन में थी। तो एक बार बहुत पहले जब बाइक नई नई थी, अंडर वारंटी थी, तब ये कॉइल खराब हो गई थी, तो उसका जो पार्ट है वो अभी तक उसके अंदर था। तो मैंने वो भी नीचे का खुलवा दिया आज की सफाई अच्छे से हो जाए, एंड पार्ट चेंज ही करा दूंगा मैं। तो ये सारे के सारे यहाँ पे पार्ट्स खोल डाले हैं, एंड टाइमिंग चेन को ये यहाँ पे निकाल लिया हुआ है बाहर। तो अब ऐसे चेन को देख रहे हैं तो देखो भैया कोई समझ में आ नहीं रहा कि इसमें कुछ प्रॉब्लम है भी या नहीं, कि क्या हुआ है, लूज हुई है या नहीं हुई है, आई डोंट नो। सो ये ड्रेन बोल्ट है, ये ऑयल फिल्टर है, क्लच केबल है, ये आईडीमित्सु का ऑयल है, ये सब मेरे पास सामान पहले ही था। तो यहाँ से अभी कुछ दूसरी चीज़ें लेंगे, जैसे कि थ्रॉटल केबल भी मैंने चेंज कराई है, एंड शॉकर का भी काम होगा, एंड जो भी और दूसरे पार्ट्स हैं वो सब। सो यहाँ पे लग गया ये ऑयल फिल्टर डन। एंड अब इसके अलावा यहाँ पे ऊपर क्लीनिंग कर दी है, जो भी कवर के यहाँ पे मेरे ख्याल से एनामोन लगता है या कुछ ऐसा लगता है सीलिंग के लिए प्रॉपरली। सो वो यहाँ पे ढंग से लगा दिया गया है, एंड ये आराम से लग गया अपना ऑयल फिल्टर का बोल्ट। सो अब चेकआउट करो, काम बहुत अच्छा हुआ है यहाँ पर। एंड अब ये आ गया जी एयर वाला फिल्टर यहाँ पर। एंड अब जो क्लीनिंग गाइस यहाँ पे हुई है ना, आप क्लीनिंग का मेथड देखो, मतलब पेट्रोल मेरा यूज हुआ लेकिन क्लीनिंग देख के मजा आ गया। So now moving forward, brand new clutch cable is in along with a brand new timing chain. So ये दो काम तो यहाँ पे निपटे। एंड अब साइड में जो चेन का कवर होता है ना, जो फ्रंट स्प्रॉकेट होता है, इंजन स्प्रॉकेट होता है, उसे भी खोला। तो यहाँ पे आप हाल देख रहे हो, कंक जो होता है जमा हुआ है। एक बार मैंने पहले खोला था ऐसे बहुत साल पहले, तो एक पत्थर भी यहाँ पे मिला था। इसको टाइम टू टाइम का चेकआउट कर दिया करो। तो ये टॉप का पोर्शन एकदम क्लीन आउट हो चुका है यहाँ पर, एकदम बढ़िया। एंड ये जो एक साइड में रबर है ये भी ब्रांड न्यू लगी है। तो इसके साथ में एक पार्ट और था मेरे ख्याल से, टाइमिंग चेन का टेंशनर या कुछ समथिंग लाइक दैट, तो वो भी ब्रांड न्यू लगा था। उसका शॉट नहीं है मेरे पास, वो दिखाता था बस। तो ये कवर अब लगा दिया गया है यहाँ पे, फाइनली इट्स फिक्स्ड। टैपेट भी साइड बाय साइड एडजस्ट कर दिए गए हैं, एंड नाउ थ्रॉटल केबल भी चेंज हो रही है। बट अब पंगा ये है, पहले अपाचे में ये ड्यूल थ्रॉटल केबल आती थी, एंड अब वो कह रहे हैं कि कंपनी ने पीछे से ही सिंगल पे ही शिफ्ट कर दिया है। तो आई डोंट नो कि सही था या नहीं था। एंड अब इस पर्टिकुलर साइड के कवर का गैस्केट भी चेंज करा। गैस्केट चेंज करने का तो फायदा ही था, ये है छोटा सा अपना गैस्केट। सो अब ये साइड कवर यहाँ पे बंद कर दिया है बिल्कुल परफेक्शन से। एंड मूविंग फॉरवर्ड, अब बारी है गाइस इंजन ऑयल डालने की। लेट्स सी इन द फ्यूचर ये आईडीमित्सु का ऑयल कैसा चलने वाला है, पता नहीं। सेमी सिंथेटिक लिखा तो है इसमें, लेट्स सी हाउ गुड इट इज। एंड यहाँ भी ये देखो फ्रंट पॉकेट का एरिया कितना क्लीन हो चुका है ब्रश से। एंड अभी मेन चीज, दिस फील्स रियली रियली कूल। सो चेन यहाँ पे लग गई है, अब चेन को यहाँ पे ढंग से सेट कर रहे हैं, फिर ऑब्वियसली बात है चेन को ल्यूब भी करेंगे। ये बिल्कुल एडजस्टमेंट यहाँ पे रेडी, एंड स्टार्ट करते हैं बाइक।
ना बाहर वाले एरिया में गाइस बाइक आ चुकी है। यहाँ पे होने हैं दो काम। एक तो फ्रंट शॉकर्स पूरे ठीक होंगे। देखो अब यहाँ से लीक कभी लेफ्ट हो जाता कभी राइट हो जाता। तो आज मैंने प्लान आउट किया कि दोनों को ही यहाँ पे एडजस्ट करना है। अंदर से देखो ऑयल की जगह कुछ और ही निकलता है। सो दोनों को ही यहाँ पे इनका जो भी है रिपेयर वर्क, ऑयल सील, ऑयल सब कुछ ब्रांड न्यू हो जाएगा। एंड इसके बाद गाइस बाइक हो जाएगी वॉश। एंड लेट्स सी दोनों शॉकर ठीक कराने का यहाँ पे कुछ फायदा होता भी है कि नहीं, बट आई थिंक होना चाहिए। सो एक बार स्टार्ट करते हैं वॉशिंग के बाद बाइक को। हवा मारी थी यार स्विचेस वगैरह में, अभी मार दो यार। इसमें मार दिए जो बाहर वाले हैं ना। फाइनली एवरीथिंग इज कंप्लीटेड। अब ज़रा चला के देखें इसे। क्लच केबल, थ्रॉटल केबल एंड टाइमिंग चेन, काफ़ी सारे काम हुए हैं। शॉकर्स भी, इवन शॉकर्स भी खड्डे वहीं सीधा। थोड़े से हार्ड तो लग रहे हैं आगे के शॉकर्स, अच्छी बात है। पहले तो ओवर ही सॉफ्ट है वो। यहाँ से हमें लेना है राइट। और गेयर्स भी काफ़ी डिफरेंट फील हो रहे हैं अभी। खैर फॉर द टाइम बीइंग मैं ज़्यादा तेज़ बाइक नहीं चलाने वाला ऑब्वियस है। दैट्स नॉट गॉड, मीटर में लगता पानी चला गया। चल तो फर्स्ट क्लास रही है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। अब एक चीज़ चेक करनी है गाइस, एक्चुअली चलते चलते बाइक इस रेड लाइट वगैरह पे खड़े होना तो चालू बाइक के अंदर न्यूट्रल नहीं होता था। लेट्स सी कि ये भी होता है कि नहीं। शीशों पे कपड़ा मारना रह गया और उन पे पड़ गए हैं निशान। चलो नॉट अ प्रॉब्लम। तो बाकी सब तो ओके लग रहा है। अब मेन चीज़ ज़रा देखें, क्लच केबल चेंज करने का कोई फ़ायदा हुआ भी है कि नहीं। यहाँ पे ज़रा बाइक को करते हैं पार्क एंड लेट्स सी इफ आई कैन डू न्यूट्रल। तो पहले ही हो गई यार, ये हो रही है। दैट्स प्रीटी ऑसम। शायद इसका आरपीएम यहाँ से बढ़ा हुआ है क्योंकि यूँ करने से कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा। तो थोड़ा सा डाउन ले लेते हैं। ओके, ऑल इन ऑल गाइस पैसे इतने कुछ ज़्यादा तो नहीं लगे जितने कि मैं सोच के गया था, स्पेशली जितने वो वहाँ पे बालाजी वाले ने बता दिए थे। क्योंकि वो तो बता रहे थे कि क्या कहते हैं, कौन सा है वो, सिलेंडर किट, पूरी सिलेंडर किट चेंज होगी जी। मैं तो हिल गया था सिलेंडर किट का नाम सुन के, बट चलो कभी घबराने पड़े तो करा लेंगे। और अभी सर्विसिंग वगैरह हो गई है, ब्रांड न्यू, किलोमीटर्स रिकॉर्ड कर लिए हैं। अरे वो तो चेंज करना ही भूल गया। यहाँ पे थोड़े से चलो फ़र्क पता चल जाएगा। ट्रिप भी 0 कर दिया, ट्रिप भी से एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि कितना कहाँ तक जाएंगे। एंड ये आईडी मित्सू वाला जो ऑयल है जो काफ़ी दिनों पहले लिया था मैंने, लेट्स सी हाउ गुड दिस इज़। So guys, on that bombshell, let's end this video and अब मिलते हैं किसी और वीडियो में। I don't know किसका होगा, बाकी let's see. Bye bye, take care, see you guys, have lots of fun and subscribe करें मैंने जाना मत, ठीक है। थोड़ी सी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से, बड़े प्यार से बोल रहा हूँ, बड़े प्यार से। क्यों सी यार, थोड़ा सा हेल्प कर यार।